sun is always shining on the earth, wind is always blowing on the earth. There is no time when the sun is not shining, and there is no time on the earth where wind is not blowing. It is 24/7, 365 days. And कई बार ये भी बोला जा सकता है जो चाइना की वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का आंसर इंडिया का जो है वो है वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. What is the future of grid? पर ये क्वेश्चन है कि सर व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ द ग्रिड. फ्यूचर ऑफ द ग्रिड इज वन सन वन वर्ल्ड एंड वन ग्रिड, वी ऑल्सो कॉल वन सुपर ग्रिड. सो फर्स्ट टाइम अराउंड 15 ईयर्स बैक आई थिंक सो वन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ऑफ छत्तीसगढ़ डिस्कॉम गेव अ सजेशन दैट वी कैन हैव अ इंटरनेशनल सोलर ग्रिड जिसमें सो अर्थ इज राउंड, सन इज ऑलवेज शाइनिंग ऑन द अर्थ, विंड इज ऑलवेज ब्लोइंग ऑन द अर्थ, देयर इज नो टाइम व्हेन द सन इज नॉट शाइनिंग. And there is no time on the earth where wind is not blowing. It is 24/7, 365 days. If we are able to connect, और पूरे अर्थ में जब आधे अर्थ में सन शाइन कर रहा है, if that can produce electricity and transfer that electricity to remaining part of the earth, and this cycle goes on, जो वासुदेव कुटुंबकम बोलते हैं, that is the concept of one sun, one world, one grid, and one super grid. एंड कई बार ये भी बोला जा सकता है जो चाइना की वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव है, उस वन बेल्ट वन रोड की इनिशिएटिव बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का आंसर इंडिया का जो है वो है वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. सो इंटरकॉन्टिनेंटल सोलर पावर ग्रिड टू ट्रांसफर सोलर पावर अक्रॉस द वर्ल्ड इज वॉट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज एनविजनिंग एंड वर्किंग टूवर्ड्स. अब ये जो इंटरनेशनल सोलर ग्रिड है ये ऐसा नहीं है कि इसमें काम अच्छा, जो हमारे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने छत्तीसगढ़ के जो बताया था, जो डिजाइन बनाई थी, उसको आप इमेजिन करो वर्ल्ड का मैप, और इमेजिन करो साउथ अफ्रीका में केप टाउन से इंटरनेशनल सोलर ग्रिड चल रही है सीधे नॉर्थ की साइड, नॉर्थ की साइड से इजिप्ट से इट एंटर्स यूरेशियन कॉन्टिनेंट, जस्ट इमेजिन इट. और यूरेशियन कॉन्टिनेंट में इजिप्ट से वो अलास्का, रशिया से अलास्का में क्रॉस होती है, देन इट गोज डाउन साउथवर्ड crossing USA, Mexico, and then it reaches Latin America and Chile mein end hoti hai. This was the concept of international solar grid or international intercontinental grid which our engineer had given long back. But jo international solar grid abhi ban rahi hai, jo one sun, one world, one grid se ban rahi hai, wo bahut different hai actually. Aur wo kaise different hai wo main batata hu. Ab question ye hoga ki sir abhi abhi kya kya kaam ho raha hai isme? Isme bahut sara kaam ho raha hai. Aur ab agar status ki baat kare, India is already connected with four countries. It is Bhutan, Bangladesh, Nepal, and Myanmar. So four countries are connected to Indian grid as of now. So you can export. Can you export and import power from electricity from these countries? Yes, you can do it. How you can do it? There are procedures. Procedure kya hai? Government of India ne guidelines nikali. Guidelines ka naam hai Guidelines for Import and Export Cross Border of Electricity 2018. To those guidelines, utilizing those guidelines, you can export and import electricity from these countries. Is guideline ke basis pe Central Electricity Regulatory Commission ne regulation bhi banaya hai, aur regulation ka naam hai procedure for approval and facilitating import export cross border of electricity by designated authority 2021. Regulation is CERC, cross border trade of electricity regulation 2019. So government of India ministry of power ki guidelines hai 2018 ki, CERC ki regulations hai 2019 ke, और सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी का प्रोसीजर है 2021 का. अगर ये तीन चीजें आप पढ़ लेते हैं, यू आर केपेबल एंड एबल, यू कैन बिकम अ कंसल्टेंट फॉर इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम इंडिया टू दीज फोर कंट्रीज. इसके अलावा इंडिया हैज स्टार्टेड कंस्ट्रक्शन फॉर कनेक्टिंग श्रीलंका विद इंडिया. सो श्रीलंका में एक जगह है जिसको विच इज कॉल्ड अनुराधापुरम. सो अनुराधापुरम श्रीलंका टू मदुरई इंडिया construction of transmission line is going on, so Sri Lankan grid will also connect. उसके बाद Maldives से discussion complete हो गए हैं undersea cable lines डालने के लिए. So Maldives and Sri Lanka are next areas which will get connected to Indian grid. लेकिन इसके बाद भी massive development है, और massive development ये है कि India has discussed with UAE and Saudi Arabia to connect Indian grid with UAE and Saudi Arabia. So, मुंद्रा पोर्ट जो है इंडिया का गुजरात में, वहां से अंडरसी केबल लाइन डाली जाएगी 1600 किलोमीटर की टू कनेक्ट फुजियारा जैसा भी आपको प्रोनाउंसिएशन देख लेना आप, इज इन यूएई. जो 10 गीगावाट की लाइन होगी, इट विल कॉस्ट $10 billion. सो दिस लाइन विल कनेक्ट. सो इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ पावर फ्रॉम यूएई एंड इंडिया कैन टेक प्लेस फ्रॉम दिस ग्रिड
एंड मे बी इट विल लेटर ऑन बी कनेक्टेड टू सऊदी अरेबिया ऑल्सो. सऊदी अरेबिया से भी डिस्कशन चल रहे हैं. ऑस्ट्रेलिया एंड सिंगापुर में एक प्राइवेट कंपनी ने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है. सो नेगोशिएशंस आर गोइंग ऑन. दे आर ऑस्ट्रेलिया एंड सिंगापुर विल बी कनेक्टेड. ऑस्ट्रेलिया में ऊपर एक सिटी है विच इज कॉल्ड डार्विन, नॉर्थ मोस्ट सिटी है. सो डार्विन से एक अंडरसी केबल लाइन जाएगी जो सिंगापुर को कनेक्ट करेगी. एंड दैट इज कॉल्ड ऑस्ट्रेलिया आसियान पावर लिंक. कंपनी का नाम है AAPL. इट इज अ इन्वेस्टमेंट ऑफ $22 बिलियन एंड 4,500 किलोमीटर्स की अंडरसी केबल लाइन विल कनेक्ट ऑस्ट्रेलिया एंड सिंगापुर. सो इंडिया वॉज ऑल्सो थिंकिंग कि अगर हम इंडियन ग्रिड को सिंगापुर से कनेक्ट कर दें. सो यू इमेजिन अ सिचुएशन कि जब सिडनी में मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड होगी शाम के वक्त, देन द सन विल बी शाइनिंग इन राजस्थान एक्चुअली. सो इफ वी कैन ट्रांसपोर्ट दैट इलेक्ट्रिसिटी दैट विल बी ग्रेट. व्हेन देयर विल बी मैक्सिमम डिमांड इन इंडिया ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, सन विल बी शाइनिंग ऑन मे बी सऊदी अरेबिया और सहारा डेजर्ट. सो दिस काइंड ऑफ नेटवर्क हैज स्टार्टेड, यू नो, डिस्कशंस हैव स्टार्टेड एंड एग्रीमेंट्स आर बीइंग नेगोशिएटेड. इनफैक्ट कुछ इंटरकनेक्शंस तो ऑलरेडी बन गए हैं. सो नॉर्वे एंड जर्मनी के बीच में 525 केवी का सबसी इंटरकनेक्टर विच इज कॉल्ड नॉर्डलिंग प्रोजेक्ट. सो नॉर्वे एंड जर्मनी में ये नॉर्डलिंग प्रोजेक्ट कमीशन हो चुका है. जब विंड पावर अच्छी होती है तब जर्मनी एक्सपोर्ट्स इट टू नॉर्वे. जब विंड अच्छा नहीं होता है तब देन नॉर्वे एक्सपोर्ट्स हाइड्रो पावर टू जर्मनी. सिमिलरली नॉर्वे और यूके के बीच में नॉर्थ सी लिंक बन गया है, 800 किलोमीटर का अंडरसी केबल लाइन. सिमिलर सिचुएशन इज देयर ऑल्सो. सो पूरा वर्ल्ड धीरे धीरे इट इज गेटिंग कनेक्टेड. सो जो क्वेश्चन था, व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ द ग्रिड, सो फ्यूचर ऑफ द ग्रिड इज वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. इंडिया ने भी जो वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड का जो कॉन्सेप्ट बनाया है वो थ्री फेजेस में इंप्लीमेंट होगा. फर्स्ट फेज इज कनेक्टिविटी ऑफ इंडियन ग्रिड टू मिडिल ईस्ट, जो मैं बोल रहा था आपको, यूएई और सऊदी अरेबिया से. सेकेंड इज साउथ एशिया. साउथ एशिया में श्रीलंका एंड मालदीव्स बचे हुए, बाकी कंट्रीज ऑलमोस्ट कनेक्टेड हो गई हैं. सेकेंड फेज विल बी अफ्रीकन पूल. सो इंडियन ग्रिड विल गेट कनेक्टेड टू अफ्रीकन पूल. एंड थर्ड इज ग्लोबल इंटरकनेक्शन, पूरा वर्ल्ड कनेक्ट हो जाएगा. सो फ्यूचर ऑफ द ग्रिड इज वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. सो होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन.